So today we are going to start with this introduction of ornamental fish, in which we will study about the regarding the ornamental fishes, their trade systems, about the different type of ornamental fishes, like whether they are a life bearer or egg layer. Okay, so what are the ornamental fishes? Actually, they are very attractive, colorful fishes having the peaceful nature, and they are mainly living in the confined aquatic systems like aquarium, okay, or tank, you can say that. Ornamental fishes. Ornament means like something which is related to decoration purpose, okay, like we wear the jewelry for our to make us decorative, or like to make us beautiful. So that's why ornamental fishes, they are also called as the living jewels. Or ornamental fish keeping, they are considered as the second most preferred hobby in the world, and they generate a lot of income. They gives huge opportunity for the income generation and entrepreneurship development. Okay, now the trade system. The trade in the ornamental fish farming, generally it gives $5 billion. And if we combine with the ornamental accessories, ornamental fish farming accessories, then the trade will goes it will even crosses up to 10 to 15 US billion US dollar, and it's give an annual growth rate of 8%, offer a lot of scope for development, and the 10 exporting countries is mainly the main or you can the top most you can say the exporting countries in ornamental fish is Singapore. They just contribute 20% their contribution, followed by Hong Kong, Malaysia 7%, Thailand, Philippines, Sri Lanka 5%, Taiwan, Indonesia, and India also. The largest importer of ornamental fish is USA, which is followed by Europe and Japan. The emerging markets are China and South Africa in the case of ornamental fish culture. Over 500 million US dollar worth of ornamental fish are imported to USA in every year, or you can say that in each year. Okay. Ornamental fish market in India. India actually it shares India means you can say that in trade market its sharing is around rupees 158.23 lakhs, which is less than 1% of the global trade. Means it is, you can say that India's contribution in the ornamental fishery is less than 1% of the global trade. The overall domestic trade in the field processes 10 crores, and it growing at a rate of 20% annually. And there are more than 300 varieties of indigenous ornamental fishes which are found in India, and they are mainly found in the Himalayan and the Western Ghat. Okay, indigenous. What do you mean by indigenous? Anybody? A species of fishes which are native to India. First of all, kindly say your name so that first you tell your name, then about indigenous, okay? So that I can understand who is saying. Hello? Hello? Am I audible? Yes, ma'am. जिसने भी बोला वो पहले अपना नाम बताए, उसके बाद फिर डिफाइन करें, ताकि मुझे पता चले क्या था. किसने रिप्लाई किया था अभी? किसी ने रिप्लाई किया? प्रशांत मैम. प्रशांत. यस मैम. हां, तो व्हाई यू आर नॉट सेइंग, देन व्हाई यू आर नॉट सेइंग, अपना नाम बता दो. मैम इधर हल्ला हो रहा है मैम, इसलिए मैंने माइक को म्यूट कर दिया था. ओके, यू जस्ट डन. ओके, फिर से रिपीट करो जो तुमने आंसर किया. What do you mean? उन्हें आप बोल सकते हैं. बिल्कुल, इंडिजिनस मींस नेटिव. ओके, इंडिजिनस का मतलब हुआ नेटिव, जो यहाँ के, मतलब यहाँ के ओरिजिन है. लाइक यू पीपल आर
आपका जो नेटिव प्लेस बिहार है, मीन्स आप बिहार के ओरिजिन है, आप यहीं पे जन्म, आपके फोर फादर, आपके जो आपका जन्म सब यही हुआ है, तो आपका नेटिव प्लेस बिहार है। तो वैसे ही कुछ फिशेज हैं ऑर्नामेंटल की, जो कि जिनका जन्म जो यहीं की है, नेटिव है यहाँ की, दैट इज मीन्स ओके इंडिजिनस मतलब नेटिव, ठीक है। तो लगभग मोर देन 300 जो वराइटीज हैं आपके ऑर्नामेंटल के, वो इंडिजिनस हैं, जो कि हिमालयन और वेस्टर्न घाट में पाए जाते हैं। 95% ऑफ आवर ऑर्नामेंटल फिश जो है वो एक्सपोर्ट किए जो जाते हैं, उसमें से 95 मतलब जो भी एक्सपोर्ट किए जाते हैं उसका 95% जो है हम वाइल्ड कलेक्शन करते हैं, मतलब उसका कल्चर ना करके रिवर्स से, आपका स्ट्रीम से, डिफरेंट जो आपके वाइल्ड एक्वेटिक सिस्टम है उनसे कलेक्ट करके वाइल्ड स्पीशीज को फिर हम एक्सपोर्ट करते हैं। और बहुत सारी ऐसी स्पीशीज है जो अभी तक स्टिल डिस्कवर्ड नहीं हुई है, ठीक है। तो नाउ एक मिनट, इसको मैं इनलार्ज कर देती हूँ। तो मेजर ऑर्नामेंटल फिशेज आर we generally classify these ornamental fishes into two groups. First is egg-layer and second is live-layer. Egg-layer means simply आप समझ सकते हो जो वैसी ornamental fishes जो कि आपका जो है egg अंडे देती है, ठीक है। और live-layer मतलब कि वैसी fishes जो बच्चों को जन्म देती है, अंडे को नहीं जन्म देके सीधे बच्चे जन्म देती है, ठीक है। तो egg-layers के जो मोस्ट कॉमनली फिशेज है वो बार्ब्स है, मिनो, दीज आर द कॉमन नेम्स, बार्ब्स, मिनोज, गोल्ड फिश, कैटफिश, एंजल, ऑस्कर, डिस्कस, डैनियो, गोरामी एक्सेट्रा, ठीक है। और इसमें भी एग्लेरन में भी देर आर वराइटीज, ओके। कुछ स्पीशीज ऐसी होती हैं जो कि उनका एग जो होता है वो एडहेसिव नेचर का होता है, मतलब स्टिकी होता है, ठीक है। वो उसका जो एग वो रिलीज करती है ना वो स्टिकी होता है, वो जाकर एक्वेरियम में डिफरेंट किसी भी सबस्ट्रेट पे जाके चिपक जाती है, या आपके किसी भी प्लांट्स में जाके चिपक जाएंगी, जो भी उसके नेचुरल सबस्ट्रेटम है, चाहे वो आपका रॉक हो या वुड हो, किसी भी चीज में वो जाके, क्योंकि एडहेसिव नेचर होने की वजह से वो चिपक जाती है। और कुछ एग लेयर्स होते हैं जिनकी नॉन एडहेसिव जो होती है एग होती है, ठीक है। एडहेसिव जैसे हो गया आपका गोल्ड फिशेस वगैरह जो है, ठीक है। गोल्ड फिशेस जो है आपकी ऐसी फिश है जो कि एग ले करती है, ठीक है। और आपका उसका एग जो होता है वो एडहेसिव नेचर का होता है, जबकि आपका आप डैनियो जो स्पीशीज कह रहे हो ना, जैसे यहाँ पे डैनियो, वो भी एग ले करती है, लेकिन उसका जो एग होता है वो नॉन एडहेसिव, मतलब उस चिपचिपा नहीं होता है, ठीक है, स्टिकी नहीं होता वो, ठीक है। कुछ ऐसी एग्लेरर होती है स्पीशीज जो एग बैरियर होते हैं, मतलब वो कहीं ना कहीं जाके आपका जो है एग को जो है वो बड़ी करते हैं कहीं पे वो उस तरह से। और एग स्कैटरर मतलब क्या हो गया, ये जो है आपका एग को जो है वो रिलीज करते हैं, और स्कैटरिंग मतलब वर्ड इटसेल्फ इज डिफाइनिंग कि वो जो है एग को जो है वो स्कैटर फॉर्म में जो है पूरे वाटर बॉडी में रिलीज करती है, ठीक है। नेस्ट बिल्डर, ये और जा करके मैं नेक्स्ट जो क्लास होगा उसमें इस सारे को, और इवन जो कुछ कुछ इंपॉर्टेंट स्पीशीज है उनके बारे में जब मैं डिटेल में पढ़ाऊंगी तो इट आई विल एक्सप्लेन इट इन ब्रीफ, ओके। और अच्छे से मैं इसको एक्सप्लेन करूंगी। और नेक्स्ट बिल्डर मतलब हो गया कि कुछ ऐसे एग्लेरस स्पीसीज हैं जो कि नेस्ट का फॉर्मेशन करते हैं, जब वो मतलब जो एग देने वाले होते हैं तो उस केस में वो नेस्ट का बिल्डिंग करते हैं, ठीक है। उसमें भी बबल नेस्ट होता है, बहुत सारे हैं, जब मैं इसको पढ़ाऊंगी तो उसका फिर डिटेल में जाऊंगी, ठीक है। तो ये और कुछ ऐसी स्पीशीज जो होते हैं जो कि लाइफ बियरर होते हैं, उसमें एग्जाम्पल्स है गपी, मोली, प्लैटी एंड स्वॉर्टेल, ये सारी कॉमन नेम्स है, इसके साइंटिफिक नेम आपको अपकमिंग जो आपके आगे के स्लाइड्स में है। इस जगह जो फिश देख रहे हो दैट इज अ क्लोन फिश, ओके, एंड दिस इज द डिस्कस, ओके, नो सॉरी, इसे ये ऑस्कर फिश है, ओके। नाउ गोल्ड फिशेस की बहुत सारी वैरायटीज आपको कभी कभी आप मार्केट में जाते होगे तो कहीं ना कहीं एक्वेरियम शॉप में या फिर कहीं ना कहीं आपने देखी होगी, ठीक है। तो यहाँ पे एक स्लाइड में मैंने जस्ट कुछ गोल्ड फिशेस की वराइटीज है विथ फिगर मैंने यहाँ पे मेंशन की है,
ये कॉमन गोल्डफिश है जो आपको कॉमनली हर जगह एक्वेरियम में देखने को मिलेगी. दिस इज द लायन हेड गोल्डफिश. इसको लायन हेड कहते हैं. कम्प्लीटली इसका जो हेड फॉर्म में जो है ना रेड कलर का ये पैचेस फॉर्म बना हुआ रहता है और वो कुछ लुक लायन हेड जैसा देता है, इसलिए इसको कॉमनली लायन हेड कहते हैं. ये रेड कैप ओरंडा गोल्डफिश है. ये बेल्टेल गोल्डफिश है. दिस इज फैन टेल. इसका जो टेल होता है कम्प्लीटली फैन जैसा होता है. दिस इज पर्ल स्केल. इसके बॉडी पे इसको इसमें इतने अच्छे से फिगर नहीं आया, एकदम छोटे छोटे उभार होते हैं, वो पर्ल जैसा जो है दिखता है. दैट्स व्हाई इट्स कॉल्ड पर्ल स्केल. इसका जो स्केल होता है, बॉडी का स्केल होता है, उसमें पर्ल जैसा उभार होता है. दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड पर्ल स्केल गोल्डफिश. इसके रुइनकिन गोल्डफिश है. दीज आर द हाइब्रिड्स. टेलीस्कोपिक आई. इसकी जो आई होती है वो टेलीस्कोप की तरह होती है. गोल्डफिश ओरंडा फिश हो गया. रैंकूफ गोल्डफिश, शुगुनकिन गोल्डफिश. इन सब के बारे में डिटेल में नेक्स्ट स्लाइड में कुछ कुछ बारे में बताया है मैंने. गोल्डफिश की वैरायटीज कुछ और जो मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया. ब्लैक मोर ब्लैक बैकग्राउंड. ओरिजिनली जो है ब्लैक मोर गोल्डफिश वेयर ऑलवेज ब्लैक, की हमेशा ब्लैक रहती है. रिसेंटली द अदर कलर एंड वेरिएशन ऑफ द मोर गोल्डफिश हैव बिकम अवेलेबल नाउ. तो अभी ऐसे है कि हाइब्रिड हाइब्रिडाइजेशन करके उसकी ब्रीडिंग करा के बहुत सारी वराइटीज जो है नाउ अवेलेबल है. तो मोर में भी बहुत सारी, पहले तो ब्लैक मिलती थी, उसके बाद और भी अभी रिसेंटली बहुत सारी अवेलेबल है. ठीक है. Purists may insist that moor goldfish should always be black. While some strain have a normal eye, other have a more unusual feature that has developed. A telescopic eye that protrude from the head. Inka jo eye hota hai, kuch kuch ka telescopic hota hai. Bubble eye goldfish. This is, means inka jo eye jo hota hai na, uska, us portion mein aap bubble jaisa formation dekhoge. They are very sensitive. Matlab thoda sa bhi, अगर इसको अदर जो फिशेज है उनको ध्यान में रखते हुए, क्योंकि ये बहुत ही ज्यादा सेंसिटिव होता है. ठीक है. द बबल आई गोल्डफिश अदरवाइज नोन एज स्विंग हॉर्न इन जापान इज इंस्टेंटली रिकॉग्नाइज स्मॉल ट्विन टेल फैंसी वैरायटी ऑफ गोल्डफिश. दिस गोल्डफिश हैज आई दैट हैज नियरली कंप्लीटली सराउंडेड बाय अ फ्लूइड फिल्ड सैक. ये जो आपका है इसमें कंप्लीटली फ्लूइड जो होता है फिल्ड सैक है और ये बबल्स का जैसा लुक होता है. ओके देता है. द बबल आई हैज एन एग शेप बॉडी एंड डज नॉट हैव अ डॉर्सल फिन. इसका कोई डॉर्सल फिन नहीं होता. कलरेशन लाइक मोस्ट गोल्डफिशेस की तरह इसका भी कलर्ड होता है, वैरीड करता है. बबल आई गोल्डफिश आर टिपिकली मेटालिक रेड या ऑरेंज कलर का होता है. ठीक है. क्रिस्टल आई बैकग्राउंड. Crystal eye background. The fancy celestial eye goldfish have a pair of characteristic telescopic eye. ये जो है ना इसकी eye telescope की तरह दिखती है. ठीक है. Which are round upward. Sorry, which are turned upward. Celestial goldfish are a part of relatively small group of goldfish without a dorsal fin. इसका भी dorsal fin नहीं होता. They can have a वेरी वाइडली इन कलर. इनका कलर बहुत सारे वेरिएबल कलर के अवेलेबल होते हैं. आइदर मेटालिक ऑफ नर्सियस स्केल ड्यू टू मेनी इशू दैट द अपवर्ड ओरिएंटेड आई सेलेस्टियल गोल्ड आर द बेस्ट केप्ट इन अ टैंक विदाउट सेलेस्टियल आई. यंग सेलेस्टियल विल हैव नॉर्मल आई दैट प्रोड्यूस स्लाइटली साइड अवे एंड देन ओवर अ पीरियड ऑफ 6 months विल टर्न अपवर्ड. ठीक है. कॉमेट बैकग्राउंड. ये जो है कॉमेट गोल्डफिश हैव इलोंगेटेड बॉडी विथ इक्वली कर्व डॉर्सल होता है एंड वेंट्रल कॉन्टोर. अनलाइक द कॉमन गोल्डफिश इट इज नॉट डीप एंड हेवनली बॉडेड. व्हाइल मेनी कलर ऑप्शंस आर अवेलेबल आर द मोस्ट कॉमन कलर जो अवेलेबल है रेड ऑरेंज या लेमन येलो कलर का ये मोस्टली देखने को मिलता है. ठीक है. नाउ ये जो आपका मैंने आपको इसके पहले पढ़ाया था, ये तो कुछ गोल्डफिशेस के बारे में बता रखा था. एग लेयरर और लाइफ बेयरर में एग लेयरर का तो कुछ कुछ एग्जांपल्स दे रखा था, बाकी थोड़ा एग्जांपल्स मैंने यहाँ पे एक स्लाइड में और मेंशन किया है. ठीक है. लाइफ बेयरर में गपी मॉली स्वॉटेल एंड प्लेटी ये पहले भी बताया आपको. एग लेयरर में भी आपको पहले भी आगे के स्लाइड में एग्जांपल्स दिए. गोल्डफिश कोई का दिस आर द साइंटिफिक नेम. गोल्डफिश को कैरेसियस ओरेटस बोलते हैं. आपका गपीज को कहते हैं पोशीलिया रेटिकुला. मोलीज की बहुत सारी स्पीशीज है तो पोशीलिया स्पीशीज नहीं आती है. स्वॉटेल को साइकोपोरस स्पीशीज. इसके बहुत सारे स्पीशीज है.
प्लैटिकस ज़ाइपोफोरस मैक्युलेटस, इसके फिगर सबसे लास्ट पे है, मैं आपको उस स्लाइड में दिखा दूंगी नेक्स्ट स्लाइड में आगे चल के। एग लेयर में गोल्डफिश, इसका साइंटिफिक नेम है कैरेसियस ऑरेटस, कोई कार्प, साइप्रिनस स्कॉर्पियो, वारकोई, ज़ेब्रा डैनियो, ब्रैकिडैनियो, रेडियो जिसको बोलते हैं, ब्लैक विंडो टेट्रा, सिम्नोकोरियम्बस स्पीशीज, नियोन टेट्रा है, हाइपिसो ब्रिकियन इनेसी, सर्पी टेट्रा, हाइपिसो ब्रिकियन कैलिस्टस। एक चीज ध्यान रखना, इसमें से मोस्ट ऑफ द इसमें से जो इस सब्जेक्ट में से क्वेश्चंस आते हैं ऑब्जेक्टिव में, वो साइंटिफिक नेम और कॉमन नेम पे बहुत आते हैं, ठीक है। तो कोशिश करना, और आई विल से कि ये प्रेजेंटेशन दैट इज नॉट इनफ, यू हैव टू कवर द हैंडबुक आल्सो इफ यू वांट टू रियली मींस आपका अच्छा परफॉर्म करना चाहते हो, तो आप हैंडबुक को जरूर कवर करो। देयर इज अ वन चैप्टर ornamental fish breeding and culture, okay? उसमें आपको enough बहुत सारे fishes के बारे में पूछा जाएगा। Whenever you are just facing some examination, GRF वगैरह में, तो handbook is the one of the best book, and I will suggest कि जो जो subjects आपको अभी अभी मिलते जा रहे हैं, tally करते जा रहे हैं, complete उस chapter को reading करके उसके short notes बनाना तैयार करो, अभी से start करो, वरना fourth year होते होते time आपके पास टाइम नहीं बचेगा। तो अभी जो जो टॉपिक आपको हूबहू मिल रहे हैं उनको हैंडबुक को कवर करते जाओ, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल आप मेडिकल के लिए एनसीईआरटी बुक को कैसे फॉलो करते थे, सेम उसी तरह के लिए आपको अगर जेआरएफ देना है, ठीक है, मास्टर्स आगे या फिर कोई भी एग्जाम के लिए, हैंडबुक इज वेरी लाइक वो एक तरह से कहो कि हमारे लिए गीता है, ठीक है। उसको जरूर पढ़ो और उसके शॉर्ट नोट्स जरूर बनाओ, ठीक है। तो उसमें यू विल गेट द बाकी बहुत सारे फिशेस के साइंटिफिक नेम, यू विल गेट इट फ्रॉम देयर। एंड मेरे सब्जेक्ट में आई विल से कि मैं ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव का तो खैर मेनली हम लोग डील कर ही लेते हैं जो मैं प्रेजेंटेशन या फिर जो भी आपको नोट्स दूंगी, लेकिन सब्जेक्ट ऑब्जेक्टिव आई विल ऑल्सो आस्क फ्रॉम द हैंडबुक। मैं आज फर्स्ट डे से ही कह दे रही हूँ, तो आप हैंडबुक को जरूर पढ़ना, ठीक है। नाउ नेस्ट बिल्डर, नेस्ट बिल्डर में आपका ब्लू गुरामी, ठीक है, जिसको थ्री स्पॉट्स गुरामी भी कहते हैं, ट्राइकोस्पोडस ट्राइकोप्टेरस, पर्ल गुरामी, ट्राइकोपोडस इलेरी, सियामी फाइटर जिसको बेटा स्प्लेंडेंस कहते हैं। एग स्कैटरर्स में गोल्डफिश आ जाता है, रोजी बार्ब आ जाता है, ज़ेब्रा डैनियो हो जाता है, ठीक है आपका। एक मिनट, ब्लिनोस एरिस टेट्रा जिसको हाइपोस हाइकेसो ब्रैकियन एनेस्टेसिक सेप्रा टेट्रा, ठीक है। एक डिपोजिटर में कैटफिशेस भी आते हैं, कैटफिशेस को मैं आगे चल के बताऊंगी, बहुत तरीके की कैटफिशेस हैं, ठीक है आपका। इनका जो है मेनली सकर टाइप के होते हैं, और ये अगर एक्वेरियम में रखो तो आपका एक्वेरियम जल्दी गंदा नहीं होता, ठीक है। एंजल फिश पेट्रोफाइलम स्पीशीज, इसमें बहुत सारी वराइटीज हैं। फायर माउथ चिचिलिट्स जिसको चिचिलोसोमा मिकेई बोलते हैं, रेयो ग्रैंडी चिचिलिट्स जिसको हेरिथिस साइनोगुटाटस इनका साइंटिफिक नेम है, ओके। देखियो इस अगर सारी स्पीशीज को तो मैं बता पाना मुश्किल है, जितना हो सका है मैंने कोशिश की है, समथिंग यू विल गेट इट फ्रॉम द हैंडबुक, ओके। जो रिमेनिंग है जो इम्पोर्टेंट है, ऐसे तो बहुत सारी वराइटीज है, ठीक है। When it is started, when means ornamental fish farming, when it is started, the origin of aquaculture most likely originated when fish were trapped in some type of enclosure after monsoon flood receded. ठीक है, the earliest जो आपका कहा जाता है कि aquaculturist और aquarist था जिसने ये aquarium रखा और aquarium जैसी चीजों का जो start किया गया start हुआ था, सुमेरियन, उन्होंने फर्स्ट टाइम क्या किया था, कुछ फिशेस को ऑर्नामेंटल आर्टिफिशियल ऑर्नामेंटल फिशेस को मतलब डेकोरेटिव पर्पस के लिए मतलब आर्टिफिशियल पॉन्ड में रखा था। और लगभग ये कहा जाता है कि चार ये जो सुमेरियन थे लगभग ये इन्होंने जो रखा था ये लगभग 450 ईयर्स मतलब पुराना ये रिकॉर्ड है, ठीक है, कि उन्होंने ऐसा स्टफ रखा था। और रिकॉर्डेड ऑफ द फिश कीपिंग ऑल्सो डेट फ्रॉम एंशियंट इजिप्ट, इजिप्ट के टाइमिंग से ऐसा जो है रिकॉर्ड पाया गया है कि जो है
एक्वेरियम मतलब जो ये एक्वेरियम रखने वाली मतलब इस तरह की जो फिशेस हैं जो खाने पर्पस के लिए नहीं जस्ट फॉर डेकोरेशन अपने मनोरंजन के लिए रखते थे, तो इस तरह का एंशियंट इजिप्ट टाइमिंग से रिकॉर्ड रखा गया है कि उस समय भी इस तरह से कुछ लोग शौकीन थे, इस तरह के फिशेस रखते थे. ठीक है. अर्ली कल्चर्स सच एज इजिप्टियन, ग्रीक्स, रोमांस आर नोन टू हैव केप्ट फिश अदर देन फॉर द पर्पस ऑफ कंजम्पशन एज फूड. तो कहा जाता है कि इजिप्शियन, ग्रीक्स और रोमानियन जो लोग थे वो कुछ फिशेस को रखते थे जो कि फूड पर्पस के लिए, कंजम्पशन पर्पस के लिए नहीं, जस्ट ऐसे ही अपने मनोरंजन के लिए वो कुछ फिशेस का रखते थे. तो उस समय से कुछ ना कुछ रिकॉर्ड्स मिली है इस बारे में. ठीक है. एरिस्टोटल, ठीक है, उन्होंने जो है डॉक्यूमेंट जो है डॉक्यूमेंटिंग किया है साइंस ऑफ द फिशेस, जिसमें उन्होंने इस तरह के हैबिट्स के बारे में और लोकल जो फिश वैरायटीज है, स्पीशीज है, उनके बारे में मेंशन किया है. ठीक है. गोल्ड फिश को जो है सबसे पहले जो रखा गया था गोल्ड फिश कीपिंग के बारे में, तो उसके डॉक्यूमेंटेशन किया गया है 1960 BC में ड्यूरिंग द सॉन्ग डेस्टिनी इन चाइना. उनका जैसे अपना एरा होता है तो उस उनके में डायनेस्टी चलता है, तो सॉन्ग डायनेस्टी जो है लगभग उस दौरान जो है गोल्ड फिश कीपिंग के बारे में डॉक्यूमेंटेशन डॉक्यूमेंट्स में मिले हैं कि उन्होंने इस टाइमिंग पे गोल्ड फिशेस रखना स्टार्ट किया था. पॉन्ड स्टॉक्ड विद गोल्ड फिशेस वेयर गेनिंग पॉपुलैरिटी अमंग द प्रिविलेज्ड फ्रॉम 1968 टू 1975 BC एंड ईटिंग द फिशेस वॉज स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड. By 1510, the goldfish were no longer a luxury for the privileged, but the common among the all people. मतलब कि आपका 1510 में के अराउंड जो है goldfishes जो है एक लग्जरी आइटम नहीं रह गया, मतलब एक लग्जरी फिश की तरह नहीं रखा गया, बल्कि ये कॉमन हो गया, हर एक कॉमन पीपल इसको रखने लगा. ठीक है. However, the very first book essay about the goldfish was written in China in 1596. Okay, in the early 1600s, the goldfish arrived in Japan and the Japanese masters, उन्होंने breeding technique को goldfish का जो है वो developed किया. ठीक है. Master the breeding of these fishes over the time. They now are the largest exporter of goldfish worldwide. Okay. Why it is not going? Now the aquarium keeping as a hobby के तरह, मतलब अपने शौक के तरह aquarium keeping कब start हुआ उसके बारे में information. The term aquarium is coined by the Philip Goose in year 1810 to 1888, जो कि एक British naturalist थे. ठीक है. The first public aquarium जो था that is the Regent Park जो कि London में है, और 1853 में फर्स्ट जो है इसको पब्लिक एक्वेरियम के तौर पे जो है अलाउ किया गया पब्लिक को. ठीक है, देखने के लिए. एंड फॉलोड बाय बर्लिन, नेपल्स एंड पेरिस. फर्स्ट पब्लिक एक्वेरियम जो कि इंडिया में है दैट इज तारापुर वाला एक्वेरियम विच इज इन मुंबई, और ये जो एस्टैब्लिश किया गया था 1951 में. आप कभी अपना स्टडी टूर जाओगे तो व्हेन यू विल विजिट टू मुंबई ना, तो इस जगह जरूर जाना, तारापुर वाला एक्वेरियम. ठीक है, क्योंकि हम भी अपने अपने फील्ड विजिट मतलब स्टडी टूर में गए थे, सॉरी. तो स्टडी टूर के दौरान आप ये अगर मुंबई जाना मिलता है तो इस जगह पर आप जरूर जाएं. ठीक है. नाउ द टाइप ऑफ एक्वेरियम, आपका पता है कि वाटर भी दो तरह के होते हैं, फ्रेश वाटर और मरीन. तो सेम जो एक्वेरियम है, ठीक है, एक्वेरियम टर्म के लिए भी एक्वेरियम वर्ड आया, ये टर्म वहीं से आया. तो जो एक्वेरियम में जो फ्रॉश जो या ऑर्नामेंटल फिश के रखने के लिए जो हम एक्वेरियम यूज करते हैं या फिर जो भी वाटर जो भी सिस्टम में रखते हैं, तो वो भी तो दो तरह का होगा, फ्रेश वाटर एंड मराई. सो ऑर्नामेंटल फिशेस भी सम जो है फ्रेश वाटर टाइप के होते हैं, उनकी वाटर मीडियम भी फ्रेश वाटर चाहिए, और मराइन कुछ मराइन वाटर में रहने वाले ऑर्नामेंटल फिशेस भी होते हैं. ठीक है. फ्रेश वाटर में दो जो है आपके मोस्टली जो है इंडिजीनियस एंड एक्सोटिक स्पीशीज आपके मैराइन में भी है, लेकिन मैराइन में ज्यादातर आपको इंडिजीनियस वराइटीज बहुत ज्यादा है. ठीक है. फ्रेश वाटर में नो, तो फ्रेश वाटर क्या है, आपको उसमें इंडिजीनियस और एक्सोटिक वराइटीज
मैक्सिमम टाइप की है. तो इंडिजिनियस वेराइटीज क्या है, दे आर द हार्डी स्पीशीज, फेयरली इजी टू मेंटेन इन द इंडियन क्लाइमेट, क्योंकि ये वो यही के नेटिव है तो उनको इंडियन क्लाइमेट में इजीली से हम मेंटेन कर सकते हैं. एक्जोटिक स्पीशीज के लिए हमें स्पेशल थोड़ा क्वालिटी का देख रेख करना पड़ता है, उनके अकॉर्डिंग मेंटेन करके रखना पड़ता है, उनकी फूड रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग जो है वैरी करता है, तो उस हिसाब से अपने एक्वेरियम को मेंटेन या उस तरह की चीजें उनको प्रोवाइड करनी पड़ती है. मराइन में हमें ये बात मेनली ध्यान देना होता है कि जो भी वाटर क्वालिटी पैरामीटर्स है उसको मेंटेन करना होता है कोरल रीफ को, क्योंकि वहां पे जो पाया जाता है कोरल्स जो आपके डिफरेंट जो आपके उसके मराइन में आपको डिफरेंट टाइप के कोरल रीफ मिलते होंगे. कोरल रीफ समझते हो एनीवन? बताओ कोई बोलो. एम आई ऑडिबल टू ऑल ऑफ यू? अरे यस गॉड, किसकी आवाज ऐसी आ रही है माइक की? कोरल रीफ मतलब क्या समझते हो? मैम इट इज अ इकोसिस्टम मेड अप ऑफ कैल्शियम कार्बोनेट. हां या इट इज अ अंडर वाटर इकोसिस्टम व्हिच इज मेड अप ऑफ दैट कैल्शियम कार्बोनेट. ओके, जिसमें आपकी मराइन स्पीशीज जो मेनली वो कंप्लीटली जो उसका इकोसिस्टम होता है जहां पे ये ऑर्नामेंटल फिशेस पाए जाती है, वहां पे बहुत सारे ह्यूज क्वांटिटी में कोरल रीफ पाए जाते हैं. ठीक है, तो हमें उसका पैरामीटर्स, वाटर पैरामीटर्स, अगर हम उसको मराइन को रखने जा रहे हैं मराइन फिशेस को, तो हमें उस तरह का वाटर कंडीशन मेंटेन करना होगा कि किसी तरह का कोरल रीफ को नुकसान ना पहुंचे. ठीक है, और उसका जो पैरामीटर्स हो जैसा उसका फेवरेबल रेंज है उस हिसाब से उसको मेंटेन कर सके, और उस दौरान जो भी इंस्ट्रूमेंट कर सके, मतलब जो भी इंस्ट्रूमेंट हम यूज कर रहे हैं, वेदर वी आर यूजिंग द फिल्टर और एरेशन ट्यूब्स वगैरह, जो भी एरेशन के लिए जो भी सिस्टम है, वो सारे जो इंस्ट्रूमेंट है दैट शुड टॉलरेट द कोरोजन एंड साल्ट, बिकॉज मैराइन जो है उसमें तो काफी साल्ट वगैरह प्रेजेंट होता है, तो कोरोशन होने का चांसेस, जंग लगने के चांसेस ज्यादा होते हैं, तो हमें उस चीजों को ध्यान रखना होगा कि वैसे इंस्ट्रूमेंट का यूज करें जो कि कोरोजन या साल्ट को टॉलरेट कर सके. ठीक है, क्योंकि In the marine water, basically there are many other species are found na, along with the coral reefs, but we are only considering the coral reef condition. Why? Because see, when we are using the aquarium, okay, we are using the aquarium fishes, ornamental fishes. So what is the main purpose? It should look good, beautiful, okay? It should look beautiful and natural, okay? What are the rest thing we can use? We can use the plant also, okay? But कोरल रीफ का क्या है, क्योंकि वो हार्ड वाटर है, अगर वाटर थोड़ा भी वाटर का हार्डनेस उसका जो इवन जो मराइन कंडीशन है उसका जो वाटर क्वालिटी है दैट इज डिफरेंट फ्रॉम द अदर्स, अगर उसमें थोड़ा सा वेरिएशन भी हुआ तो दैट कैन हैम्पर द कोरल रीफ. ओके, और जो हम मेनली जो कंडीशन है, मतलब आपका जो एक्वेरियम सिस्टम है उसमें अगर हम कोरल्स को देते हैं, कोरल रीफ को देते हैं, ऐसे तो प्लांट्स देते ही है, बट मोस्टली हम कोरल रीफ को इसलिए रखते हैं क्योंकि वो डेकोरेटिव पर्पस के लिए ज्यादा अट्रैक्ट करता है. ठीक है, आप प्लांट्स को भी दीजिए और कोरल्स को भी दीजिए. जनरली जो मैराइन फिशेज में है कोरल्स का उपयोग ज्यादा किया जाता है, यूजेज ज्यादा किया जाता है. ठीक है, प्लांट्स का कम, कोरल रीफ का यूज ज्यादा होता है. जनरली आप देखोगे कोरल रीफ्स या फिर आपके वुड्स वगैरह जो होते हैं, देर इज अ डिफरेंट टर्म, दैट इज देर इज अ टर्म कॉल्ड एक्वास्केपिंग. ओके, you will study later. Aquascaping means क्या होता है कि जब आप aquarium में ना अंदर की जो interior designing करते हैं, that is also a variety of designing. Okay, उसका भी बहुत सारा जापानी system है, बहुत सारे system है. Okay, तो वो बाद में मैं पढ़ाऊंगी. ठीक है, तो उसमें जो आपकी जो मराइन का जो इकोसिस्टम, जो इंटीरियर जो आपका डेकोरेट करके, उसमें मेनली हम फोकस कोरल रीफ करते हैं क्योंकि वो बहुत ही अट्रैक्टिव और नेचुरल लुक देता है. सो वी हैव कंसिडर, ऐसा नहीं है कि बाकी चीजों को ध्यान नहीं देते. बैटरी डाउन हो गया है. ओके, जस्ट लैपी का.
मुझे एक सेकंड दो तुम लोग जरा सा, मैं इसको कनेक्ट कर देती हूँ. ओके हाँ, सो ऑल द पैरामीटर्स मीन्स ऑल द वाटर क्वालिटी पैरामीटर्स. देयर आर डिफरेंट पैरामीटर्स ना, पीएच, डीओ, सैलिनिटी, है ना, सारी चीजों को देखना होगा. ठीक है, कोरल रीफ को ज्यादा हम इसलिए यहाँ पे इंपॉर्टेंस दे रहे हैं क्योंकि मराइन सिस्टम के लिए जब हम उस तरह से एक्वेरियम तैयार करते हैं तो उसका जो इंटीरियर डेकोरेशन होता है दैट इज कॉल्ड एक्वास्केपिंग. वी विल लेटर इन लेटर स्लाइड वी विल स्टडी अबाउट दिस. ओके, तो उसमें मेनली हमारा फोकस जो होता है वो कोरल रीफ की तरफ होता है, तो उसको ज्यादा ध्यान में रखते हुए इस चीज को लिखा गया. ऐसा नहीं है कि अगर उसमें प्लांट लगा रहे तो उसको ध्यान नहीं देना है, ठीक है, लेकिन मराइन के लिए कोरल रीफ को ज्यादा इंपॉर्टेंस दिया जाता है. अभी समझ में आया? Ma'am, but for decorative purpose only coral reefs are used because coral reef supports maximum diversity of fishes. It can be also the reason. Yeah, you can say like that also. But here I am saying that for the main purpose is what? For ornamental means, or main purpose is for the decoration purpose. We generally used to, हम ऐसा अंदर का एक्वेरियम सेटअप करते हैं कि it should attract the most of the viewers. वो ज़्यादा से ज़्यादा attract कर सके, है ना? तो इसीलिए हम इस उस चीजों को भी कह सकते हैं कि डाइवर्सिटी देती है. ठीक है, दैट इज आल्सो ओके मैम. मैम आई हैव रेड समवेयर दैट कोरल रीफ आर मोर टॉलरेबल, सो आई थिंक इट मे बी द रीजन दैट वी माइट कैन बी. कैन यू रिपीट इट स्लो? वेट स्लोली. या रिपीट इट. Ma'am, I have read somewhere that coral reefs are more tolerable, so I think that it may be. I'm not able to understand. Can you please repeat? Sorry, your voice is breaking. That's why. Hello. Ma'am, yeah. Coral reef jo hai, maine ye kahin pe padha tha. Yeah. कि कोरल रीफ जो है वो बहुत ज्यादा टॉलरेट कर सकता है, इसीलिए हम लोग कोरल रीफ को शायद इस्तेमाल करते हैं मरीन एक्वेरियम में. ऐसा नहीं है, वो टॉलरेट कर सकता है, लेकिन वो क्या है कि वाटर क्वालिटी अगर तुम्हारा उसके अकॉर्डिंग नहीं रहा तो दैट कैन आल्सो, बिकॉज इट इज मेड अप ऑफ कैल्शियम कार्बोनेट. ओके, अगर उसकी सैलिनिटी या उसकी एल्कलिनिटी में प्रॉब्लम्स आएगी देन कैन अफेक्ट आल्सो. सो ओके, सो दैट इज आल्सो मेनली वी. Ma'am, moreover, this aquarium is just an artificial ecosystem. Then I think we are just fulfilling the parameters only. But sometimes it's in the coral reef. But when you are just keeping this saline water, okay. In the case of fresh water, it means salinity but not deviate. Means in the case of when we are using, even when we are using the salinity, because the aquarium we are keeping the certain volume of water, okay. But sometimes means usme kuch evaporation bhi to hoga. ठीक है, तो सैलिनिटी जो है वो कांस्टेंट नहीं रहती है, डाइवियट भी करती है. ठीक है, तो इन सब चीजों को बाद में, मतलब ऐसा नहीं है कि वो स्टैटिक रहेगी, थोड़ा डाइवियट भी कर सकती है इसलिए. और जरूरी नहीं, हम रखते तो है, हमेशा कोशिश तो यही करते हैं, जब भी हम अपना सेटअप लगाते हैं कुछ भी, चाहे एक्सपेरिमेंट पर्पज के लिए लो या एक्वेरियम के लिए लो, हम तो कोशिश यही करते हैं कि पैरामीटर सारी जो चीजें हैं वो ऑप्टिमल रेंजेस में रहे. पर वो क्या रहती है, क्या डाइवियट तो करती ही है ना, करती है कि नहीं करती है? Yes, ma'am. तो हमें अगर डेविएट नहीं करती तो मेंटेन करने की जरूरत ही क्यों पड़ती? ठीक है, नाउ द इंडिजिनस जो नेटिव स्पीशीज है. हाँ बोलो, या बोलो. कोरल लीव्स प्रोन टू कोरल ब्लीचिंग एंड ऑल. क्या कोरल रीफ? These artificial coral leaf that we made up make for the aquariums, are they prone to coral? There are also some artificial coral reef. आप देखोगे artificial plants भी होते हैं, ठीक है. But अगर artificial के comparison में हम अगर natural use करते हैं तो वो ज्यादा खूबसूरत और ज्यादा natural दिखता है, ठीक है. There are also aquarium plants which are artificial, okay. Artificial, it is, ma'am, we are providing it a same natural parameter.
आर्टिफिशियल के भी मेंटेन, क्योंकि हमें जो है नेचुरल, देखो आर्टिफिशियल यूज करो या नेचुरल यूज करो, फिर भी वाटर क्वालिटी पैरामीटर्स को तो ध्यान रखना ही है, क्योंकि हमें फिशेस को मेनली रखना है, ठीक है। लेकिन जब हम नेचुरल चीजों को जैसे कोरल रीफ या प्लांट को भी देते, उस समय भी हमें इनका भी ध्यान रखना है, ऐसे नहीं कि उसके लिए अलग होगा, ऑलमोस्ट सेम होगा, ठीक है, समझ में आ रहा है? कंफ्यूजन कहाँ पे है? हाँ बोलो मैम, अगर मरीन, हाँ बोलो मैम, मरीन एक्वेरियम में कोरल रीफ का होना जरूरी है? बिना कोरल रीफ, बिना कोरल रीफ के भी आप रख सकते हो। व्हाई यू आर स्टिक टू दैट कोरल रीफ? मैंने कहा कि मोस्ट ऑफ द एक्वेरियम में रखे जाते हैं, इसका मतलब नहीं है कि सिर्फ वही रखा जाता, आप नहीं भी रखोगे तो भी चलेगा, ठीक है। It is not that कि कोरल रीफ रखना मैंडेटरी है, मैंडेटरी नहीं है, ओके। लाइक आपका जिस हिसाब से बजट है, आप चाहो उस हिसाब से अपना एक्वेरियम सजा सकते हो, है कि नहीं? कोरल रीफ अगर आपको आर्टिफिशियल मिलेगा, दैट विल बी द चीपर ऑल्सो, अगर नेचुरल मिलेगा इट विल लिटिल कॉस्टियर ऑल्सो, ठीक है। उसको मेंटेन करना, आप बहुत कोई आर्टिफिशियल प्लांट रखते हैं क्योंकि उसको मेंटेन करने में दिक्कत नहीं होती है किसी तरह का, साफ सफाई कर दिया हो गया, लेकिन नेचुरल चीजों को अगर रख रहे तो उसको ज्यादा रख रखाव की जरूरत होती है। तो डिपेंड अपॉन पर्सन टू पर्सन, ओके मैम। बट व्हाट इफ अ फिश व्हिच इज अक्वेंटेड टू अ कोरल रीफ, वी कीप इट इन अदर कंट्री? या हेलो Now, what if a fish which is acquainted to coral reef, we keep it in other conditions, then it will be? Means, मैं बात नहीं समझ पा रही हूँ. Means, what are the means? What you want to say? मैम, अगर coral reef का condition, अगर कोई fish है, तो फिर उसको वो coral reef में ही रहता है, मतलब उस environment में रहता है, तो फिर उसको other conditions में नहीं रख सकते. अदर कंडीशन में नहीं रह सकते, जैसे आपका नेचुरल कंडीशन में, नेचुरल जो मराइन है, जो समुद्र में भी जो आपकी ऑर्नामेंटल फिशेस पाई जाती है, वहां पे कोरल रीफ तो होते ही है, तो फिर प्रॉब्लम क्या आ रही है? मैं नहीं समझ पा रही हूँ, कहना क्या चाह रहे हो? जो नेचुरल वाटर बॉडीज, वेन यू गो, वेन जब कभी आपको कभी मौका मिलेगा स्कूबा डाइविंग के लिए, आप जाओगे, यू विल विजिट टू द मराइन सिस्टम, जो ओशियन या आपका समुद्र में जाओगे, वैसे पोर्शन में जहाँ पे आपका मराइन सिस्टम रहेगा, वहां पे कोरल रीफ्स होते हैं, ऑर्नामेंटल फिशेस होते हैं, तो उसके लिए तो वाटर कंडीशन एज सच रहता है। यहाँ पे हम आर्टिफिशियल कंडीशन में उसको लाके रख रहे हैं, तो हम वाटर पैरामीटर्स को ध्यान रख रहे हैं, ताकि उसको फिशेज को तो रखनी है, तो सेम कंडीशन कोरल रीफ के लिए भी, अगर आप कोरल रीफ रख रहे हैं तो उसको भी ध्यान रखना है, ठीक है। अब समझ में आ रही है बात? Yes, ma'am. Shall I proceed now? और किसी को कोई क्वेश्चन है? Say yes or no? Now the indigenous species, 296 species from the northeast Himalayan, जिसमें से आपके northeast Himalayan में जो लगभग 296 species पाई गई हैं, जिसके बारे में रिकॉर्ड है, उसमें से 95% जो है हम एक्सपोर्ट करते हैं, ठीक है। वेस्टर्न घाट में कहा जाता है कि 250 प्लस स्पीशीज पाए जाते हैं अभी तक, जिसका रिकॉर्ड है, ठीक है। स्मॉल इंडिजिनस फ्रेश वाटर स्पीशीज, फिश स्पीशीज, दीज आर द, ये इस टाइप की स्पीशीज है जिसका साइज मैच्योर या एडल्ट स्टेज में जाते जाते इसकी जो साइज होती है 25 से 30 सेंटीमीटर के अराउंड तक ही पहुंचती है, ठीक है। दे इनहेबिटेड मेनली रिवर्स या उसके ट्रिब्यूटरीज में, फ्लड प्लेन में, पॉन्ड, टैंक्स, लेक्स, झील, स्ट्रीम, लो लैंड एरियाज या वेट लैंड या पैडी फील्ड्स में, आपको डिफरेंट पैडी फील्ड्स वगैरह जो है उसमें आपको ये मिलती हैं, मेनली पाई जाती हैं। इन इंडिया जो है लगभग आउट ऑफ 765 नेटिव फ्रेश वाटर फिश स्पीशीज, जिसको जिसके बारे में डॉक्यूमेंट जो है प्रोवाइड किया गया, डॉक्यूमेंटेड किया गया है NBFGR. Anybody tell me NBFGR? Kya hai ye? And where it is? Firstly, say the name, then about it. NBFGR, kya hai ye? Kaha hai ye? Anyone? Allahabad mein. National Bureau of Genetic Resources. लखनऊ उत्तर प्रदेश में। फुल फॉर्म?
नेशनल ब्यूरो ऑफ फिश एंड रिसोर्सेस। ओके, सो उन्होंने लगभग 765 नेटिव फिश फ्रेश वाटर स्पीशीज के बारे में डॉक्यूमेंट जो है वो तैयार किया है, और उसमें उन्होंने बताया कि 450 मे बी द कैटेगराइज एज अ स्मॉल इंडिजिनस फ्रेश वाटर स्पीशीज। ठीक है, द मैक्सिमम डाइवर्सिटी ऑफ स्मॉल इंडिजिनस फ्रेश वाटर स्पीशीज हैज बीन रिकॉर्डेड इन नॉर्थ ईस्ट रीजन, जो आपके नॉर्थ ईस्ट रीजन में है, followed by Western Ghats and Central India. तो North East जो region है वो mainly वहाँ पे maximum आप कह सकते हैं कि जो small indigenous freshwater species की variety पाई जाती है, और बहुत सारी ऐसी है जो still अभी तक discover नहीं की गई है। ठीक है, here are some commercially important indigenous species. ठीक है, उसका scientific name है common name Botia लोहा छाता, रेटिकुलेटेड लोड जिसको कहते हैं, जेब्रा फिश और जेब्रा डैनियो जिसको कह सकते हैं, ब्रैकिडैनियो रेरियो, चंदा नामा जैसे ग्लास फिश, कोलिसा चुनी, हनी गोरामी, लैबियो नांदियाना, पेंसिल गोल्ड लैबियो और ब्लैक शार्क लैबियो कालबासू, नोटोप्टेरस नोटोप्टेरस, ब्लैक नाइफ फिश, ओरिकस कैजुएटिस, हाई फिन बार, पुंटियस कॉन्कोनियस रोजीबा, पुंटियस डेनिसोनी डेनिसन, और इसको एस बार भी कहते हैं, कोलिसा लेरिया और ड्वार्फ गोरामी। ठीक है, स्मॉल बार भी कहते हैं इसको। ठीक है, दिस इज डेब्रा डैनो। मैंने सारी फिशेस का नहीं दिया, इट इज नॉट पॉसिबल कि मैं दे सकूं, जब इसके बारे में थोड़ा बताऊंगी तो मैं कोशिश करूंगी जितना हो सके सारी फिशेस के बारे में आपको फिगर सहित बता सको। ठीक है, अभी कुछ कुछ फिशेस का ही मेंशन किया है, ये जेब्रा डैनियो है, रोजी बार देख सकते हो, इसका स्पॉट है बॉडी में, कॉमर्शियली इंपॉर्टेंट एक्सोटिक एग लेयर। ठीक है, इसमें आपका मैं इतना डिटेल में सारी फिश जो है सभी का साइंटिफिक नेम नहीं ले रही हूँ, जस्ट आई हैव गिवन सो दैट थोड़ा आपको हेल्प हो सके। ऑस्कर, ठीक है, सियामीज फाइटिंग फिश, बाला शार्क, सिल्वर शार्क, ठीक है, फायर माउथ, चिचलीट्स, कोइका, फिशिंग रोमानी, रेड टेल, ब्लैक शार्क, कार्डिनल टेट्रा, नियोन टेट्रा, एंजल फिश, रासबोरा, एशियन एरोना, ये बहुत ही कॉस्टली फिश होती है, इसकी पूरी बॉडी जिगजैग मूवमेंट कर सकती है। डिस्कस पैपेडोर फिश भी कहते हैं, थ्री स्पॉट गुरामी और जिसको हम ब्लू गुरामी के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, दिस आर द साइंटिफिक नेम ऑफ ऑल दिस फिशेस। ओके, डिस्कस सियामीज फाइटिंग फिश, नियॉन टेट्रा, कार्डिनल टेट्रा, हार्पीन फिश, रासबोरा जिसको हम बोलते हैं, थाली क्वीन फिश, कॉमर्शियली इंपॉर्टेंट एक्सोटिक लाइफ बेयरर। ठीक है, इसमें आपका गपी, मोली, स्वॉटेल, प्लेटी, पोसीलिया रेटिकुलाटा, पोसीलिया स्फिनोप्स, पोसीलिया वेलिफेरा, साइफोफोरस हिलेरी, साइफोफोरस मैक्यूलेटस। ठीक है, ये चार स्पीशीज तो खासकर इस पे क्वेश्चंस आते ही आते हैं, इसके अलावा भी जो है बाकी फिशेस आते हैं, लेकिन ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, ये पोसीलिया रेटिकुलाटा, पोइसिला स्फिनोप्स, ये आपके ज़ाइफोफोरस मैक्यूलेटस, ये ज़ाइफोफोरस हिलेरी। ठीक है, दिस इज द मेल। ठीक है, फीमेल, मेल का जो है काफी अट्रैक्टिव होता है रेटिकुलाटा में। ठीक है, इसके बारे में जब एक एक करके पढ़ाऊंगी तो इसके बारे में डिटेल पढ़ाऊंगी। ठीक है, आज पहला क्लास है तो आप पहले देख लो थोड़े थोड़े फिशेस के बारे में, एक्सोटिक स्पीशीज देख सकते हो, ये भी एक एक्वेरियम है जिसमें आपके ये बॉगवुड जो है वुड और कुछ प्लांट्स की यूज किए गए हैं। दीज आर द फ्रेश वाटर स्पीशीज, एंजल फिश, हाफ ब्लैक एंजल, ब्लैक वेंट्रल एंजल, ग्लास कट, वैकिंग गोल्ड फिश, ब्लैक रंकू गोल्ड फिश, स्मॉल रेड गोल्ड फिश, कैलिको गोल्ड फिश, ब्लैक वैकिंग गोल्ड फिश, ब्लू ग्लास गपी, रेड मोजाइक गपी, नियॉन टेट्रा, ब्लैक नियॉन टेट्रा, ग्लू लाइट नियॉन टेट्रा, ग्रीन नियॉन टेट्रास। ठीक है, ये सारी बहुत सारी फिशेज हैं, दीज आर द लोचेस। ओके, ठीक है,
These are the marine species. देख सकते हो इसमें कितने सारे corals का use किया गया है. Actually, tang, Aedes butterfly fish, rocky beauty angel fish, fossil butterfly, clone tiger fish, copper banded butterfly fish, emperor angel fish, flame angel fish, French angel fish, percula clone fish, foreign angel, redfin butterfly fish, Picasso fish, powder blue tang, purple sailfin tang, queen angel fish, red Wollaton lionfish, starfish, wriggle tang, blue damsel fish. Tarapur aquarium mein ye sare fishes hain. मैंने ये देखी हुई है इसलिए. थैंक यू. आज बस इतना ही है उसके डिटेल के बारे में, मतलब डिटेल इस बारे में जब मैं आपको एग लेयरर, एग आपका जो है एग लेयरर, लाइफ बियरर, ये सब के बारे में पढ़ाऊंगी, तो उसमें कुछ कुछ जो इम्पोर्टेंट फिशेज है उसके बारे में आपको बताती जाऊंगी. ठीक है. और मैं बार बार रिपीट कर रही हूँ कि आप हैंडबुक से जो है जरूर पढ़ेंगे. ठीक है. If you really want to score good, आपको हैंडबुक पढ़नी चाहिए और बल्कि स्टॉट नोट्स बनाने तैयार कर देने चाहिए. किसी को कोई क्वेश्चन है, कुछ पूछना है, किसी को कुछ पूछना है?